हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। क्या बदलते हुए मौसम के कारण आपके बच्चे भी सर्दी, खांसी, कफ और फ्लू के शिकार हो रहे हैं? तो मैं आपके लिए 3 आजमाए हुए और असरदार घरेलू नुस्खे लाई हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप घर पर ही अपने बच्चे का इलाज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला जो मेरा घरेलू नुस्खा है, इसके लिए मैंने 3 से 4 लहसुन के कलियां ली है। ये नवजात शिशु से लेकर 3 से 4 साल की उम्र के बच्चों को यूज़ किया जाता है। मैंने एक सुई और धागे में लहसुन के 3 कलियों को पिरो लिया है। देखिए, इस तरीके से हार बना ले और आप अपने बच्चे के गले में इसे पहना दें। ये आपके बच्चे के चेस्ट से जुड़ी तमाम प्रॉब्लमों को ख़त्म करता है, जैसे कि खांसी, सर्दी, ज़ुकाम और कब्ज़ को। तो दूसरा नुस्खा ये है कि एक पैन ले ले, उसमें 1 कप पानी डालें और आधा चम्मच कलौंजी और 1 दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा डालें। इसे फ्रेंड्स 10 मिनट के लिए पका लेना है। कलौंजी और दालचीनी भी खांसी, कब्ज़, सर्दी में असरदार काम करती है। देखिए, अभी ये पक चुका है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाए, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ले। चाहे तो आप छान भी सकते हैं, लेकिन मैं अपने बच्चों को ऐसे ही देती हूँ। और अब इसमें हम 2 टीस्पून शहद मिलाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। फ्रेंड्स, इसे 2 साल से लेकर 15 साल के बच्चों को सुबह और शाम 2 टीस्पून देना है। जो मेरी तीसरी रेमेडी है, उसके लिए मैंने लहसुन की 4 कलियां लिए हैं, उसे मैंने कुचल लिया है। अब एक छोटा सा बाउल लेंगे, उसमें 1 टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे और इसे धीमी आंच में हमें पका लेना है। अब इसमें मैंने जो लहसुन की कलियां ली है, उसे डाल लेंगे और ½ टीस्पून हम अजवाइन डालेंगे। लहसुन की कलियां लाल होने तक हमें इसे पका लेना है। लहसुन की कलियों को जलाना नहीं है। देखिए, अभी इस लहसुन की कलियां लाल हो चुकी है। इसे हम ठंडा कर लेंगे। जो भी बच्चा कब्ज़, सर्दी से जूझ रहा है, उस बच्चे के हथेलियों में, पैरों में, सीने पर और पीठ पर इसे हल्के हाथों से मसाज करें। फिर भी आपके बच्चे में गंभीर तौर पर अगर लक्षण है, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताइए और इसे लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अल्लाह हाफिज़।